ਬਾਕੀ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨਾਲ ਕਰ ਲਈ ਗੱਲ, ਚੱਲਨੇ ਆ ਕੇ ਨਿਕਲਨੇ ਆ। ਮੇਰਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ। ਪਕੜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਸਾਰਾ ਕਿ ਟੀਅਰ ਗਾਡਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲਵਨ ਵਾਲੇ ਛੱਤ ਦੇ, ਤੇ ਉਹ ਲਵਨ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਅੱਜ। ਤੇ ਉਂਝ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋਗੇ ਕਿ ਲੇਟ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਰਾਤ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਕਿ ਦੱਸਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਟੀਅਰ ਗਾਡਰ ਲੈਣੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੀ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈਗਾ, ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਨਾ ਟੀਅਰ ਗਾਡਰ ਮਿਲ ਜਾਣੇ ਨੇਗੇ। ਅਤੇ ਉਸ ਦਿਨ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਸਮਝ ਲਓ 500 ਰੁਪਇਆ ਵੱਧ ਲੱਗ ਜਾਵੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚੋਂ ਲਿਆਵਣ 'ਤੇ ਕਿਰਾਇਆ ਵੀ ਕਾਫੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਦੇ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਲਵਾਂਗੇ ਉਹ ਕਿਰਾਏ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉੱਤੇ ਵੱਧ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਸਮਝ ਲਓ ਕਾਫੀ ਨਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਅੱਛੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੋਂ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਚੇ ਨੇ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਅਗਾਂਹ ਚਾਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿੰਗੇ ਮਿਲਣ ਜਾਂ ਸਸਤੇ ਮਿਲਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਲੈਣੇ ਨੂੰ ਲੈ ਲਵਣਗੇ। ਤਕਰੀਬਨ 26,000 ਰੁਪਇਆ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਚਿਆ, ਬਾਕੀ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਸਤਰੀਆਂ ਦੀ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਦੇਣੀ ਹੈਗੀ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਅਤੇ 26,000 ਰੁਪਇਆ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਉੱਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਕੁਛ ਹੋਏ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਉਹ ਪਾ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਲੈ ਲਵਣ, ਜਾਂ ਜਾ ਕੇ ਸਾਹੀਵਾਲੋਂ ਲਵਣ ਜਿੱਥੋਂ ਟੀਅਰ ਗਾਡਰ ਲੈਣੇ ਆ, ਉੱਥੋਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਸ਼ਹਿਰ ਸਾਹੀਵਾਲ ਚਲੇ ਜਾਵੀ, ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਅੱਜ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਦਾ ਦਿਨ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਬੰਦ ਹੋਣਾ, ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਪਤਾ ਕਰਨੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਸੁਬਾਹ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਸਾਹੀਵਾਲੋਂ ਲਿਆਵਾਂਗੇ। ਸਾਲਨ ਪਕਾ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਨਾਲ ਖਾਧਾ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਤਕਰੀਬਨ 1 ਹਫ਼ਤਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਗਾ, ਸਾਰੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਸਾਲਨ ਪਕਾਉਣਾ, ਗੋਸ਼ਤ ਵਾਲਾ ਪਕਾਉਣਾ, ਸਾਲਨ ਪਕਾਉਣਾ, ਗੋਸ਼ਤ ਵਾਲਾ ਪਕਾਉਣਾ, ਸਨੈਣ ਤੱਕ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਖਾਧਾ ਹੀ, ਕਿਨੂੰ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਅੰਮੀ ਜਾਣ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ, ਪੜੋਸੀਆਂ ਦੀ ਆਂਟੀ ਆਈ ਹੈਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਐਪਰ ਚੱਕਾਂ ਅਤੇ ਨਿਕਲਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਦਾਦਾ ਜਾਣ ਮੇਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ। ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਉਲਟਾ ਪਾਇਆ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਨਾ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਪਾਵਣ ਲੱਗਿਆ ਆ ਗਿਆ ਐਪਰ ਨਾ, ਉਲਟਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਜੀਬ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ, ਅਨਕੰਫਰਟੇਬਲ ਆਉਂਦਾ, ਇਸ ਤਾਂ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਹੈਗਾ। ਚਲੋ ਜੀ ਨਿਕਲਨੇ ਆ, ਚੱਲੀਏ ਚੱਲਣਾ ਜੀ ਹੁਣ ਫਿਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਬੂ ਜਾਨ, ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਆ ਗਿਆ, ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਉਹ ਲਿਓ ਟੀਅਰ ਗਾਡਰ, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਉਹ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਆ ਕੇ ਛੱਡ ਜਾਵਣਗੇ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਮਸਲਾ ਨਾ ਬਣੇ ਜੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਲੇਟ ਹੋ ਗਈ। ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਹੀ ਆਪਣੇ ਜੀ ਪਤਾ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਫ਼ਰ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਕਰੀਬਨ 2-2.5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰ ਬਣਦਾ ਹੈਗਾ, ਉੱਥੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਕਹਿ ਵੀ ਮੈਂ ਚੱਕ ਲਈਏ ਸਿਰ ਨੂੰ, ਹਵਾ ਨਾ ਵੱਜੇ ਯਾਰ, ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਅੰਮੀ ਜਾਣ ਕਰਾਉਂਦੀਆਂ ਵਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਤਾਂ ਮੋਜ ਸੰਭਾਲਿਆ ਮੈਂ ਕੈਬ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਉਸ ਬਾਅਦ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕਹੀ ਸੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਬੜੀ ਤਾਂ ਸਿਰ ਨੂੰ ਗਰਮਾਇਸ਼ ਮਿਲਦੀ। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕੈਬ, ਪਾ ਕੇ ਕਰੀ ਵੇਖੋ ਸਕੂਨ ਬੜਾ ਜੇ। ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਬੂ ਜਾਣ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੋਖਾ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਨੂਰ ਹੈ? ਚੋਟ ਲੈਂਦੀ ਹੋਣੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਣੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਗੁੱਸੇ ਹੋਈ ਘੜੀ। ਚਲੋ ਓਕੇ ਨਿਕਲਣਾ ਮੈਂ ਵੀ, ਸਨੈਣ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਖੇਲਣ ਲੱਗਿਆ ਬੰਟੇ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਲੋਨੀ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਗਿਆ। ਬਾਕੀ ਨਾ ਸੂਰਜ ਜਿਹੜਾ ਗਰੂਬ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਪਰਿੰਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਵਾਪਸ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇਗੇ, ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੁਕਾਨ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਕੀਮਤ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨਾਲ ਚਲੇ ਗਏ ਆਉਣ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਚੱਲ ਕੇ ਪਤਾ ਕਰਨੇ ਆਗੇ ਤੇ ਉਧਰ ਪਠਾਨੀਆ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨੇ ਪਾਣੀ ਲਾਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਉਣਾ। ਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ ਦਾਦਾ ਜਾਨ, ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ। ਬਾਕੀ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨਾਲ ਕਰ ਲਈ ਗੱਲ, ਚੱਲਨੇ ਆ ਕੇ ਨਿਕਲਨੇ ਆ। ਮੇਰਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ, ਤੇ ਬਾਕੀ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਅੱਜ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਲਾਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੀਵਾਰ ਨੂੰ, ਨਾ ਪਾਣੀ ਲਾਣਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਸੀ ਲਾ ਦੇ, ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਰਹਿਣ ਦਿੰਦੇ, ਪੱਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਆਲੂ। ਹਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਵਾਕਈ ਐਵੇਂ ਸੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਸੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਹੋਰ ਗੱਲ, ਐ ਆਪੇ ਪਾਣੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਕੱਕਰ ਦੇ ਆਲ ਕੀਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੱਕਰ ਨੇ ਆ ਪੌਦਿਆਂ ਦੇ, ਦੇਖੋ ਸਾਰੇ ਪੌਦੇ ਆ ਬਲੈਕ ਬਲੈਕ ਕਿਉਂ ਹੋਏ ਪਏ, ਸਾਰੇ ਉੱਤੋਂ ਨਾ ਸੜ ਗਏ ਹੁਣ ਕੱਕਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਹੈਗਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਤੂੰ ਇਹ ਸਰਦੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੱਕਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੜ ਗਏ ਨੇ। ਆ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਅੰਦਰ ਕਰ ਲਵਾਂ ਫਿਰ, ਜਿਹੜਾ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨਾਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਫਿਰ ਨਿਕਲਦੇ ਹਾਂ, ਚਲੋ ਦਾਦਾ ਜਾਨ।
अगे काफी लेट हो गई है बंद ही ना कर बाकी इतने शहर आ गए इन्ना क्राइम लगता सानू शहर आवन ते बाकी साड़ी दुकान यकीन आने आने आके सैड हो जाने आगे ते चलने शहर की अगरली सैड तो ना बारली सैड तो थोड़ी है दो तीन दुकाना उस पता करने टीयर गार्डर का बाकी इतने ना थोड़े शहर तो बारली सैड तो नहीं दुकाना ये दादा जन बंद पईया ने बंद हो गई लो जी ये तो इन बंद सुबह चलो फिर सुबह ही लै आवे सुबह ही पाने ने अपन नौ एक बजे आके लाए नहीं रंग कर ली सुबह फर्स्ट टाइम लिया के रंग करके तो उस बाद हवा वगैरह लाग के सुख जा एक साइड तो लग जा उतली साइड तो कोई मसा थलो तो बंदा बाद कर ले चलो सही है चलो ना मैनू सी खुली होनी दुकान अज जुमे दिन वैसे भी दुकाना ही लोहे वाली आ बंद होंगे तोड़ तक है मार्केट बंद पई है सारी बाकी पूरा शहर खुले है पिछे और गार्डर वाली दुकान है वह भी बंद पई है और सामने वाली भी बंद पी हाँ और गार्डर वगैरह उत्तर बैनर ही लगे हुआ है ए देखो उत्ते पोस्टर जहाँ लगे हुआ गार्डर का वह भी गार्डर वाली दुकान है चलो ठीक है अंकल और टक्कर गए ने दुकान वाले उन्होंने क्या है कि अभी सुबह ही हूँ आके तो को ले जावे उन्होंने क्या है हूँ अभी कट दो कहते नहीं हूं ना नहीं मैं आप दुध लवन जा रहा हाँ कट के फिर मजदूर ही कोई नहीं ने ना इन तो कितने गड्डी है बेचारे केले को चलो सही है इंशाल्लाह ताला फिर ना सुबह आके ले जावे तकरीबन नौ बजे कह रहे थे अंकल और उन्होंने होना है नौ बजे आ गए बाकी वापस जी असं कलोनी पहुंचे खड़े आगे तो मैं भी टाइमो टाइम जरा ना घर में चला जावा अभी तक रात नहीं हो रही है तो आप इंशाल्लाह ताला फिर ना सुबह जाकरियाँ लियावे सुबह लियादा उन्होंने रंग वगैरह करके छाते चाड़निया नहीं अंकल और वार वगैरह लाद थी ना साइडा को मैं कड़ियाँ लैके आ जावे शहर इंशाल्लाह बाकी दादा जान और लैन मैं काफ़ी टाइम हो गया उसे दादी जान को बह गया गल् बातें तो बार लगा रहा आ गया तो बार ना रात हो गई है भाई साहब हूँ निकलना आ गया नहीं तो रस्ते को नाका वगैरह नहीं लगे हुआ भी है बाकी देखो सामने दोन जी ने हमने पैनी शुरू हो गई सुबह तक ना सर्दी बहुत ज़्यादा होगी कहना मैं अपना मोटरसाइकिल से चलना आ गया तलू आला दिखावे बच्चे वेखो इतने खेलते किकर वटन लगे सरकारी किकर छोटे वगैरह ला लो जिम्मे क्या सरकारी किकर है ना साइडा तू छांक के छोटी छोटी टहनिया ला सकते हो हर बंदे नहीं जा सकते बाकी जो मैं आ रहा सी ना दादा जान घर तो अगर निकले आगे तो अगर बिजली की लाइन है दादा जान और घर तो वैसे बिजली है साढ़े इलाके बिजली कोई नहीं है मैं ज्यादा ना गौर नहीं किया है लेकिन जो इतने आया उदो पता चलिया भाई जी बिजली नहीं तो सुनसान सुनसान ही जगह लग रही अबू जान जो मैं लगता मेरा ही इंतजार कर रहे होने बल्कि दुकान जी उन्होंने समेट ली बस मेरा ही इंतजार है फट्टा अंदर रखना सिर्फ आ गया अबू जी में अबू जान अज फिर परेशान हो रहे थे कि असन क्यों नहीं आया चलो कोई बात नहीं हूं आप जो रख लें अंदर बस आ ही रह गया आलू ही उत्ते हमें पाया उन्हें सैड तो मैं चाह करूँगा चलो बाकी फट्टा इतने अंदर लिया के रख लिया है तो अबू जान ने ना मोहरे आना जो मसला है फिर बनया खड़ा मेरे आवन तो पहले उन्होंने आह चीज़ा रखी नहीं है फट्टा वगैरह जो चाक के रखे हूँ वो चक्कर लगे उन्होंने को चके नहीं गया बड़ी मुश्किल ने चाक के अंदर रखे नहीं है हालांकि मना ही करता रहा है तो उधरों अम्मी जान जी माशाला ऐसे सालन रोटी पकान लगे सालन रोटियां पकानी हाँ माशाला देखो सालन किन्ना जबरदस्त बनया बड़ा लजीज जायकेदार बनेगा रोटियां पका लिया ओके हो गया चलो ठीक है पता बिजली कदों आंदी कदों गई गई कदों तकरीबन गया इना मतलब मेरे आवन थोड़ा टाइम पहले गई है हां चलो ठीक है ठीक है रोटी तो खाई है ना
अलहमदुलिल्लाह जी खाना खा लिया आ गया तो उधर अचानक आ के नेंगे दादा जान तो बिजली भी माशाल्लाह जेड़े ना आ गई हुई है तो इतने बह के जो नाल सेकने आ गए सारे काफ़ी ने पे ने गए तो उधर सारे दादा जान दादे ले मैं ना अपने टोपी बोलिया सुबह शेर वाली बाहर मंजी नहीं पई उन्दे उत्ते पावे दे लिट्टी आई उवें उत्थे हुणे ला अंदर रख लिया सुबह मैं लै जावां दस्ताने तो मैं लै आया सुबह हो ईमान फातवा पाई करिए स्नैन यार इन्नी ठंड है कि याद मेनू नी कराने कटाने मैं क्योंकि फिर तेन पता मैं मसरूफ ही रहना हूं सुबह दादा जान फिर आवा सुबह सुबह फर्स्ट टाइम सुबह इंशाल्लाह ताला फिर काम जेड़ा ना मंडी से कोई जाना नहीं कोई नहीं परसों जावांगा अबू जानो ही मैं कह रहा सी जाना आगे लेकिन परसों फिर जावांगा सुबह मंडी चले गए थे फिर सुबह सुबह जाके टियर गार्डर ले आने ना उस तो बाद फिर बाकी जेड़े काम ने वो भी तो मैनेज करने हैं ना ऐसे वजह से मैं कह रहा फिर परसों चलो असि मंडी बाग से अच्छा सीढ़ी सुबह तू लाया मना की हां नहीं दादा जान ए सुबह जदो ना मिट्टी डोल हिसाब तंग ना करे ओके हो गया चलो ठीक है दादा जान जिद कर रहे पौड़ी ये लै जाते ने सुबह फर्स्ट टाइम फिर ना मैं दूसरी लई आवगा रेहड़ी मैं लई आवगा उन्होंने मिट्टी भी जी छत पानी चलो आसानी हो जाएगी बल्कि मैं तो कहना दोनों चीजें लै आई है कहते हो नहीं चलो कोई ना इंशाल्लाह ताला मैं सुबह फर्स्ट टाइम मैं लै जावगा रेहड़ी फिर लै जाने दादा जान पिछे बन के लै जानी है मोटरसाइकिल से मैं कहता सी रात हैगी अंधेरे ड्राइव करते हुए पहले बंदे डर लगता है फिर यह पिछे बन के ले जान लगे लेकिन मन नहीं रहना जिद ना लाई लै जानी चलो ठीक है बाकी अग जी सेकने तो दादा जान वीडियो अपलोड कर देना पकड़ चलिए आप नक दा कोका सुबह लाइट लाइट बालन दे सुन लाइट तो बालन दे वेखी और वे और तो वेखो अज वेखी अज तो वेगा बाकी अज दिन ना मैं पहली बारी नूर दी शरारत नहीं दिखाईया नहीं तो यकीन ने जो अबू जान घर आए ना इतनी ज्यादा तो बोलती नहीं तो घर इतना ज्यादा नहीं बोलती तो विलागे तो बिलकुल नहीं गल बात करती हैगी सुन तू गल की करनी ठीक है डेली गए ना मिला के गल्ला बात कीतियां करनी तवीवरा ने यह बहुत ज्यादा शर्मांदी ज्यादा या स्नैन है शर्मांदा अगे स्नैन चैनल बनाता लेकिन साजदान मैं दस देव जो खाल जान उन्होंने चैनल दिता सी ना जिंदते स्नैन की डीपी लगी हुई और डीमोनोटाइज हो गया है उन्हें तो कुछ ना मैं शॉर्ट वगैरह अपलोड किए थे और सोशल मीडिया ऐपा तो चक के डीमोनोटाइज करता हूँ ना उन्होंने इंशाला तला कोशिश करने दोबारा ना 4000 घंटा वास टाइम 1000 सबसक्राइब करने पैणगे पूरे तकरीबन पहले तो 2500 सबसक्राइब नहीं लेकिन जो पूरे हुए उस तो बाद फिर उन्हें सैलरी लगेगी वैसे उन्हें व्यू वगैरह नहीं आ रहे थे कोई अर्निंग वगैरह इकट्ठी नहीं होती पे जी उन्हें पहले वाली अर्निंग है वह धन जिम्मे पहले दसिया होगा कि इंशाला तला ना तकसीम ही करनी है चाहे बच्चों मैं कोई चीज़ लैके तकसीम कर देव चाहे किसी गरीब ने दे इंशाला तला ना उनका कुछ ना कुछ जहाँ इंतजाम करा बाकी खाल अच्छा नहीं है जिम्मे को
थोड़ा जहा अच्छी क्वालिटी का रिजल्ट वगैरह वाला फोन लिंदा ना फिर इंशाला तला उन्होंने चैनल नवा बना देवे तो लाजमी उन्होंने फिर सपोर्ट करनी दसागा इंशाला तला उदो तुम इन्हों के काम चेक नूर वैसे उन्होंने कहा तू गल की करनी वीडियो च ठीक है ना हाँ सारी दिहाड़ी जिहड़ा ना बड़ा काका हो गया बाकी इत्थे बह के ना सुकून नाल अग सेकना आ गया ते उस बाद जाके फिर जाके ना सो जाना हैगा सोचदा पे इत्थे अग जिहड़ी सेक ली नहीं तां अम्मी जाण उहनां वास्ते अग जली पई हैगी फिर इहदे पा के ना मठल दे अंदर ले जावण लगे नेगे ते नूर ही आई खड़ी हैगी हाथ ते फोन फड़े होया उत्थों आवाज़ की मार रही सी की चीज होट स्पॉट ओ की शायद दी उहदे हुंदा की है फोन नूं चलता है फोन अबू जान को ले लिया तो हॉटस्पॉट जी ने बंद की दूसरे छोटे फोन दी कहती फोन चलता है हॉटस्पॉट चला पता कदों आवाज मर जा रही अंदरों मैं फोन उधर रखे होना मैं वीडियो अपलोड करनी तो मैं पहले रख लिया मैं क्या जेना सिग्नल थोड़े बेहतर आ जाते हैं अगर सर्विस जी ना एक जगह से जिमें फोन एक जगह पर पिया रहे ना तो उत्थे सिग्नल ठीक तरह फड़ लैंदा पहले मैं कुछ टाइम रख दिना उन्हें फिर जो अच्छे सिग्नल उस जगह पर आवन लग जाते हैं हूँ जिमें कि पहले मैं इतने लैके फिरदा रहा तो इतने सिग्नल घट से फिर ऐसे जगह के सिग्नल जोड़े ना उत्थे रेंदे ने लेकिन उत्थे रखें कुछ टाइम पिया रहे फोन फिर बेहतर सिग्नल आवन लग जाएंगे पहले नाल भी तो बाकी इंशाला तला कि सुबह ना आप सारे काम जोड़े ने खैरियत ना कर लीए तो बाकी कुछ ना रिश्तेदार मेहमान आ गए ने गे इतों अम्मी जान की एक हैगी फुफी लगती हैगी एक दो नाल और ने गे और अंदर आ बैठे ने गे तो आयशा जी है उन्होंने वास्ते ना चाय बनावन लगी है तो अभी रात में चाय बनानी पैगी चलो कोई ना आयशा इंज करो हूँ अंगारे भी काफ़ी बन जावन गए मैनू एक ना बठा ले पा के दे दो बल्कि बठा ले साढ़े को एक हैगा दो बठा बनते तो और मौज आनी है तो यह सानू ना पीढ़िया वाली बड़ी मौज बन गई हैगी साढ़े पड़ोसी ने गए दरखान तो उन्होंने ना 150-150 रुपए की पीढ़ी बना दी है अबू जान ने बनवाइया ने अपने शॉप के पैसों चू तो बाकी इंशाला तला ना अबू जान दुकान का समान वगैरह भी लिया ना कम काफ़ी ने गए सुबह करने लेकिन ना मैनू महसूस हो रहा है कि मेरी थोड़ी तबीयत जी ना खराब खराब जी हैगी वह ना सुबह बुखार वगैरह ना होया बस दुआ करनी है बाकी माशाला जिमें तुम्हें पता आप मछलियाँ जीडिया ने इतने टापे च रखी हुई ने फिर दिया जी चेक करो मौज मस्ती कर रही है माशाला इंज खुश बहुत ज्यादा रही ठंडे पानी के मेरा दिल ही नहीं कर रहा हाथ पावन फिर ही तुम पा नस गई बहुत यकीन ना जितना ज्यादा ठंडा पानी होगा उतनी ज्यादा जी तरदिया ने तेजी हाँ अगे फड़ी जाने हूँ चलाक हो गई ने सनैने तेरे वाकू हो गई ने जिम्मे तू है ना तू अथे नहीं आना हूँ मेरे ये भी हूँ जड़ियाँ एवं ही हो गई अगे सनैन ना डर हों कि असन मारेगा तो मैं कितने खेलन नहीं निकलना हूँ अबू जान ही इन रल के खेलते हैं गे बाकी माशाला चन्न देखो कितना प्यारा लग रहा बदलों के थले आया होगा तो बदल ही आसमान है बहुत प्यारे लग रहे माशाला मौसम जरा ना साफ साफ हैगा देखो बदल जिमें चल रहे ने ना वो भी नज़र आ रहे हैं गे क्लीयरली माशाला देखो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है बाकी यार मछलियाँ मेरे को फड़िया जा रही फिर फड़ के देखिए वो ना हो तो मैं इनके हथ मारन की वजह तू बीमार ना हो जावा ओह आ गई बहुत प्यारियां ने यकीन मेरा दिल करता बार बार तुम फड़ के दिखावन नू किनिया ब्यूटीफुल ने चेक करो जी आपे गई बेच वापस सट ना बज जाए इन्हों पत्ते जड़े ना थले रात में लुक जाएगी नहीं तो पत्ते कर दें खिलार के इन्हें थले रात में लुक जावनगियाँ और कोई थले चलिया गई डर के कुत्तो रात बज रहे हैं इंसान दे डर के थले चलिया गई चलो ठीक है तो बाकी विलाग जरा ज़्यादा लम्मा चौड़ा तो नहीं छोटा जे बनया होना है लेकिन फिर भी ना तुम मैनेज करना है इंशाला तला सुबह व्डे तो व्डा विलाग बनाओ जिन्ना हो सके मेरे को ना कोशिश तो करा कल के दिन एक ही मैं विलाग बनाव लेकिन नहीं ज़्यादा व्डा हो विलाग तो कुछ मेरे भैन भाई इतराज करते हैं इस वास्ते ना ज़्यादा व्डा ही नहीं विलाग बनाना नॉर्मल ही आता 26 मिनट 25 मिनट या 20 मिनट का डेली विलाग आप अपलोड किते करेंगे अगर एक बन गए या दो बन गए ठीक है अपना हाला जो विलाग खत्म ए करने खत्म दाने चल गए लाजमी अपने चैनल सब्सक्राइब कर लेना वीडियो लाइक कर लेना कि दोस्तों रिश्तेदारों ने शेयर भी कर लेना ओके थैंक्स फॉर वाचिंग अल्लाह हाफिज़।